हेलो एवरीवन। तो स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे एक नई वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने पेटीएम साउंड बॉक्स से परेशान हो गए हैं या आप इसको बंद करना चाहते हैं। इनके मंथली रेंटल के हिसाब से दोस्तों बहुत सारे भाइयों ने क्या है, पहले इनका प्लान था कुछ टाइम पहले 1 रुपये में ये आपको साउंड बॉक्स लगा रहे थे, लेकिन अब आपके उससे क्या है मंथली रेंटल 125 रुपये 90 रुपये ऐसे करके बहुत ज़्यादा रेंट कट रहा है दोस्तों। तो इससे तंग आकर आप वीडियो सर्च कर रहे हैं दोस्तों, मैं ये गारंटी से कहता हूँ ये वीडियो देखने के बाद आपको कोई और वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आज की इस वीडियो में आपको एक नहीं, दो नहीं, 3 मेथड बताने वाला हूँ कैसे आप इसको डीएक्टिवेट कर सकेंगे दोस्तों। उससे पहले दोस्तों एक रिक्वेस्ट है, आपको हमारे चैनल पे ना आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें दोस्तों, नोटिफिकेशन को ऑन करके रख दें, और अगर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई दोस्तों तो अपने फ्रेंड्स तक भी ज़रूर शेयर करें दोस्तों। इसमें क्या है, स्टार्टिंग में इनका ऑफर प्राइस चल रहा था 1 रुपये में पेटीएम का साउंड बॉक्स लगा रहे थे, लेकिन विद द पैसेज ऑफ टाइम इनका क्या मंथली रेंटल बढ़ता गया। कभी आपकी ट्रांजैक्शन के हिसाब से 125 रुपये ले लेते हैं, कभी 49 रुपये ले लेते हैं, तो कभी 90 रुपये काट रहे हैं। आप इससे तंग आ गए हैं तो आप इसको बंद करना चाहते हैं दोस्तों, आपने बिल्कुल सही वीडियो पे क्लिक किया है दोस्तों। मैं आपको टोटल 3 तरीके बताने वाला हूं। तो दोस्तों पहला तरीका क्या रहने वाला है, पहला तरीका जो रहने वाला है, सबसे पहले आपने करना क्या, बहुत सारे दोस्तों की एक गलत फहमी होती है, वो क्या करते हैं, वो यहाँ पर जाकर अपना जो मर्चेंट अकाउंट होता है दोस्तों, मर्चेंट अकाउंट वो अकाउंट होता है जब आपके ये साउंड बॉक्स लगा के जाता है दोस्तों इनका एजेंट, तो वो क्या करता है, वो आपका एक मर्चेंट अकाउंट खोलता है। मर्चेंट अकाउंट में सिंपली एक समझूंगा दोस्तों, एक तीसरा अकाउंट होता है जिसमें आप दिन की जितनी भी ट्रांजेक्शन आपके जो साउंड बॉक्स से आती हैं वो एक मर्चेंट अकाउंट में जाती है, उसके बाद रात में या दूसरी सुबह वो आपके अकाउंट में सेटलमेंट कर दी जाती हैं दोस्तों। तो आप में से बहुत सारे लोग क्या सोचते हैं, वो सोचते हैं हम मर्चेंट अकाउंट को बंद कर देंगे, उसके बाद हमारा जो है ये क्या हुआ साउंड बॉक्स ऑटोमेटिकली बंद हो जाएगा। दोस्तों बिल्कुल भी बंद नहीं होता। आप देखेंगे साउंड बॉक्स इस तरह का है दोस्तों, इनका जो है आपका बिल्कुल ओपन होगा। यहाँ पर देखेंगे अभी क्या है, ये इस तरह का है, जब यहाँ पर होगा यहाँ पे डीएक्टिवेट का सिस्टम आ जाएगा, राइट, डीएक्टिवेट। लेकिन मैं आपको गारंटी देता हूँ आप अगर मर्चेंट अकाउंट बंद भी कर देंगे उसके बाद भी जो आपका साउंड बॉक्स है वो बंद नहीं होगा दोस्तों। तो आपने करना क्या, जो सबसे पहला तरीका है दोस्तों, सबसे पहले आपने डीएक्टिवेट करने का तरीका दोस्तों, इस वीडियो के एंड में मैं आपको एक और ट्रिक बताने वाला हूँ दोस्तों, कैसे आप इसको लाइफ टाइम फ्री कर सकते हो। जी हाँ, साउंड बॉक्स को आप लाइफ टाइम फ्री कैसे कर सकते हो, मतलब आपको सिर्फ कुछ नहीं करना है दोस्तों, आपको थोड़े से रुपए का वो मंथली देना पड़ेगा दोस्तों, और आपको वन टाइम इन्वेस्टमेंट 99 रुपीज़ खर्च के आप कैसे इसको लाइफ टाइम फ्री कर सकते हो। मैं इस वीडियो के लास्ट में आपको वो ट्रिक भी बताऊंगा दोस्तों। मैं ऐसे ही नहीं कह रहा हूं दोस्तों, जी हाँ, कंपनी वाले खुद आपको ये ऑफर देंगे दोस्तों। तो वीडियो को एंड तक देखिए, स्किप नहीं करें दोस्तों। सबसे पहले आपने क्या करना है, सबसे पहले आपने क्या करना है, साउंड बॉक्स में आएंगे दोस्तों। आप सबसे पहले साउंड बॉक्स का आका आपको जो भी सिस्टम है दोस्तों, आपने सबसे पहले क्या करना है, आपने जाना अपने डायलर ट्यून में, वहाँ पर एक नंबर देने वालों में आपने क्या करना है, सबसे पहले उस नंबर पे नंबर आप लिख दें 01204440। ये नंबर है, दोबारा बोल देता हूँ 01204444, उसके बाद 0440। आपने क्या करना है, आपने इस पर कॉल लगा लें। तो इस तरह दोस्तों आप होता है समटाइम ये बहुत ज़्यादा व्यस्त हो दोस्तों, इसमें आपको सुबह सुबह ही कॉल करनी है, तो आपकी कॉल कस्टमर केयर तक जाएगी। आपने उनको सिर्फ इतना सा कहना है कि आप चाहते हैं अपना साउंड बॉक्स को डीएक्टिवेट करना दोस्तों।
तो इतना करने के बाद दोस्तों, गारंटी के बाद जो उनका एजेंट होता जो आपको लगा कर गया था दोस्तों, वो आपके पास 24 से 48 घंटे में आ जाएगा, आपसे वैलिड रीज़न पूछेगा, आपको डीएक्टिवेट और साउंड बॉक्स लेके जाएगा दोस्तों। इन केस अगर आपका फ़ोन नहीं उठाया तो दोस्तों, उसके बाद आपने क्या करना है, डीएक्टिवेट का जो दूसरा तरीका है दोस्तों, ये सबसे बेस्ट है दोस्तों। इसमें क्या है, इसमें आपको कुछ नहीं करना है। सबसे पहले आपने करना क्या है, आपने सिंपली जाना है, आपने अपने फ़ोन की जीमेल खोलनी है। जैसे ही आपने जीमेल खोल दी, आपने क्या करना है, आपने यहाँ कंपोज का ऑप्शन आपको दिख रहा है स्क्रीन पे, मैं आपको दिखाता हूँ। इस तरह का आपके सामने खुल के आएगा, आपने कंपोज का ऑप्शन दिखाना है। उसके बाद यहाँ पर ऊपर आपने टू पर जो इसको मेल भेजनी है, आपने किसको मेल करनी है, SOUND साउंड बॉक्स डॉट स्पोर्ट @paytm.com। ये करने के बाद आपने क्या करना है, इतना सा करना है दोस्तों। उसके बाद आपने क्या करना है, सब्जेक्ट में यहाँ पर आपने सब्जेक्ट क्या लिख देना है, आपकी जो आईडी है साउंड बॉक्स की आईडी, वो कहाँ से मिलेगी मैं आपको दिखाता हूँ। आपने इस तरह से जाना है, जो एप्लीकेशन है इनकी एप्लीकेशन में जाएंगे आप, यहाँ पर मैं दिखाऊंगा। यहाँ पर एक किस्म की आप साउंड बॉक्स पे क्लिक करेंगे, साउंड बॉक्स की यहाँ पर आईडी मिल रही होगी 2958। इसको आपने क्या करना है, आपने यहाँ पर आईडी दे देनी है। तो इनको नीचे आपने क्या लिखना है, आई वॉन्ट टू डीएक्टिवेट बस इतना सा करने के बाद आपने सिंपली सेंड कर देनी है। सेंड आप जब कर देंगे, उसके बाद आपको 24 से 48 घंटे में आपको वहाँ से मेल आएगी दोस्तों। मेल आने के बाद यहाँ हो सकता है आपको डायरेक्ट एजेंट कांटेक्ट करे और आपके घर आकर आपका साउंड बॉक्स ले जाए दोस्तों। और आप वीडियो के आखिरी सेक्शन में, जैसे कि आपके साथ मैंने प्रॉमिस किया था, मैं वीडियो के आखिरी सेक्शन में आपको बताऊंगा कि कैसे आप इसको लाइफ टाइम फ्री कर सकते हैं, वो भी वन टाइम सेटलमेंट करके। आपको सिर्फ 99 रुपीज़ देने हैं, उसके बाद साउंड बॉक्स आपका लाइफ टाइम फ्री हो जाएगा दोस्तों। वो कैसे दोस्तों, मैं आपको पता है कि हमारे यूट्यूब चैनल पे जो भी आते हैं, हम कोई फेक न्यूज़ या ऐसी कुछ नहीं दिखाते हैं। मैं आपको लाइव दिखाता हूं दोस्तों, किस तरह से कस्टमर केयर वाले आपको ऑप्शन देंगे। आपने क्या करना है, आपने ये एप्लीकेशन ऑन कर देनी है। उसके बाद आपने सपोर्ट वाले बटन पर क्लिक करना है। सपोर्ट वाले बटन पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे, आपने क्या करना है, इनसे बात आपने इनको सिंपली कहना है कि मैं दिखाता हूं आपको। ये पहले दिखाएंगे आपकी सेटलमेंट क्या हुई है, उसके बाद दिखाएंगे आप क्या इनको कर देना, आई वांट टू फ्री साउंड बॉक्स। जैसे सपोज ये यहाँ से आगे क्या करेंगे, यहाँ पर बताएंगे आई एम हेल्प टू, जैसे मैं आपको करके दिखाता हूँ शॉर्टकट में। हाँ, यहाँ पर देखेंगे आपको, जैसे कि मैंने लाइव करके दिखाया है, वी हैव स्पेशल लाइफ टाइम जीरो रेंटल जस्ट फॉर यू। यहाँ पर आप देखेंगे इस तरह का लिखने के बाद आपने क्या करना है, वन टाइम जो फ़ी लगेगी आपकी 99 रुपीज़ लगेगी। उसके बाद आपका मंथली चार्ज जो होगा वो मिनिमम आपका सिम का जो चार्ज होता है, जो इसमें सिम पड़ी होती है दोस्तों, उसका आपको 24 रुपये देना पड़ेगा। रेंट जो है वो आपका ज़ीरो हो जाएगा दोस्तों। इस तरह से आप इसको क्या है, लाइफ टाइम फ्री आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों। तो देखो, जैसा कि मैंने आपको कहा था कि मैं वीडियो के लास्ट सेक्शन में आपको ये ट्रिक भी दिखाऊंगा कि आपके लिए फ्री हो जाएगा दोस्तों। उम्मीद है दोस्तों वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी दोस्तों। अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन दबा दें, नोटिफिकेशन को ऑन करके रख दें। मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।